असलम मैं हूं अदील अहमद शेख़ ट्रैवल और टेल्स की जानब से क्या हाल चाल हैं आप सबके सब ठीक सब ठाक हैं खैरियत हैं आज हमें एक जगह इनवाइट किया गया है और वो है एक बर्थडे पार्टी की तो चलते हैं देखते हैं कहां पे है ये रास्ता थोड़ा करीब है ज़्यादा दूर नहीं है गुलशन इकबाल में है ये और तकरीबन डिस्को बेकरी के करीब है बहुत ज़्यादा मैं ख़ुद फ़र्स्ट टाइम जा रहा था देखने के लिए आए इसको डिस्कवर करते हैं क्या है ये जी ये है फर्स्ट लुक मेलमा का मेलमा रेस्टोरेंट में हम लोग जैसे ही अंदर गए तो आ, सामने ही वैले पार्किंग वाले जाए उन्होंने गाड़ी वगैरह पार्क की मेरी लेके सारी और उसके बाद फिर मैंने वीडियो बनानी स्टार्ट की तो वो फर्स्ट लुक आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लगा मुझे इसका एंट्रेंस खासतौर पर बहुत प्यारी थी बिल्डिंग एक अलग ही खूबसूरत तरीके से जो है पेश कर रही थी वेलकम टू मेलमा रेस्टोरेंट लिखा हुआ इतना ज़बरदस्त तरीक़े से और मैं जब अंदर जाना शुरू हुआ तो लाइट्स वगैरह का इंतज़ाम बहुत प्यारा था लाइट्स का इंतज़ाम राइट साइड पे एक बड़ा खूबसूरत सेटिंग अरेंजमेंट रखा था ओपन ईयर खासतौर पर रखा था लेफ़्ट पे बच्चों के झूले वूले भी रखे हुए थे बच्चे वहाँ पे ज़्यादा छोटे बच्चे थे झूला झूल रहे थे अपना आ, उसके साथ जो है राइट साइड पे मैंने बताया आपको ओपन ईयर था बड़ा खूबसूरत रेस्ट बनाया हुआ था वहाँ बैठ के आप खाना खा सकते हैं और बड़े खूबसूरत पौधे लगाए थे लाइट्स का बहुत अच्छा इंतज़ाम किया गया था साफ सुथरा सफ़ाई बहुत ज़बरदस्त थी ये सब ओपन ईयर था बिल्कुल और इसके बाद फिर हम वहाँ से निकले तो देखा कि साइट पर ही जो है बड़ा परफ्यूम का एक वो स्टॉल लगाया हुआ था उन्होंने जो कि बड़ा ख़ूबसूरत लग रहा था और मेलमा रेस्टोरेंट की इंट्रेंस तो है ही खूबसूरत नज़र आ रही थी वो सबको के बहुत प्यारी है और सामने ही मुझे नज़र आ रहा है परफ्यूम्स जो कि मुझे आपको पता है मुझे परफ्यूम्स का बहुत ज़्यादा शौक़ है तो परफ्यूम्स वगैरह देखे मैंने ज़रा सा इनके बड़े अच्छे लगे बड़ी अच्छी इसकी फ्रेग्रेंस थी उसके बाद मैं आगे गया लेफ़्ट साइड पर बारबिक्यू एरिया है जहाँ लाइफ बार्बिक्यू बन रहा है तो लेफ़्ट में ही आपको वो नज़र आ जाएगा बार्बिक्यू का एरिया और लेफ्ट में ही अंदर की तरफ जाके किचन वगैरह सब कुछ है इनका मैं जो हूँ आगे हम बड़े और जो है आगे जाके शुरू हुए ऊपर चढ़ना सीढ़ियाँ बड़ी खूबसूरत बनाई हुई है छोटी सी बड़ा अच्छा लगा मुझे आ, उसके अलावा जो ऊपर जाने की सीढ़ियाँ लिफ्ट अलग है जो अगर लिफ्ट पे जाना चाहे वो है नीचे अलग सेटिंग एरिया बनाया हुआ है इस एयर एर कंडीशन एरिया है पूरा शीशे का आप देख सकते हैं ये वाला ये भी एक से आप यहाँ भी लोग आके फैमिली खा सकती हैं अगर ऊपर जाना चाहें क्योंकि मेरी ये पार्टी थी तो ऊपर थी वो सीढ़ियाँ बड़ी खूबसूरत बनाई हुई हैं एक नॉर्मल स्टाइल नहीं है ये बड़ा ख़ूबसूरत इन्होंने जो डेकोरेट किया हुआ है कलरिंग बड़ी प्यारी की डायग्राम्स बहुत खूबसूरत बनाए जो कि एक बहुत बेस्ट लुक दे रहे थे मेलमा का उसके अलावा जो उन्होंने पौधे वगैरह रखे हैं वाज वगैरह सब जगह रखे हैं इवन कि इन्होंने जो लैम्प्स लाइट लगाई हुई हैं वो इस असम awesome, बहुत प्यारा था बहुत खूबसूरत लग रहा था फिर ऊपर से नज़ारा बहुत प्यारा था ये फ़र्स्ट फ्लोर था जहाँ से मैं आपको देख रहा दिखा रहा हूँ ये सारी चीज़ें ये फर्स्ट फ्लोर है पूरा एरिया बनाया हुआ है बड़ा ख़ूबसूरत और उसके अलावा जो है फिर मैं और ऊपर हम गए हैं सेकेंड फ्लोर पर मैं वैसे लिफ्ट में भी जा सकता था सिर्फ ये आपको सीढ़ियाँ दिखाने के लिए जो है मैं सीढ़ियों से गया गूँ ताकि आप देखें कि बहुत खूबसूरत इन्होंने जो है इसका अम्बियास दिया हुआ है तो मज़ा आया मुझे देख के सीढ़ियाँ हम चढ़ के ऊपर आए सेकंड फ्लोर पे वो बहुत ही ख़ूबसूरत था वो भी कुछ ओपन एयर सा था आ, अंदर एक साइड पे जो है कवर्ड एरिया था जहाँ पे अंदर पार्टी वगैरह चल रही थी जो कि बर्थडे पार्टी अंदर थी वहाँ एसी सी कवर था पूरा और ये सामने आप देख सकते हैं पूरा जो है डिस्कवरी का एरिया है इधर एक साइड पर आपको जो है डिस्को बैकरी भी नज़र आ जाएगी सामने वो बड़ा ख़ूबसूरत एरिया उन्होंने बनाया हुआ था जो कि मुझे बड़ा अच्छा लगा सामने हमारी तकरीब चल रही है थोड़ी सी हम जो है पहले अंदर चले जाएँ वरना हमारे अंदर जो मेहमान जो मेज़बान हैं वो नाराज़ न हो जाए कि बाहर वीडियो बना रहे है। तो पहले थोड़ी सी अंदर चलते हैं ज़रा बच्चों को सबको सलाम दुआ करके बड़ों से मिल मिला के थोड़ी सी बर्थडे पार्टी अरेंज देख के उसके बाद फिर हम दोबारा आते हैं बाहर बर्थडे के लिए बड़ा खूबसूरत बैलून वगैरह से नाम वाम लिखा हुआ था बहुत अच्छा अरेंज किया था केक बहुत खूबसूरत बनाया हुआ था केक जो है और इतना टेस्टी था कि बस मैंने लिंक में इसका एक उनका जो जिन्होंने केक बनाया है उनका डिटेल दी है उनकी इंस्टाग्राम की आईडी भी मेंशन की है तो आप लोगों को ऑर्डर करना हो तो यहाँ ज़रूर ऑर्डर करें बहुत प्यारा केक और ये पेस्ट्रीज़ बनाई थी बहुत मज़ेदार थी ये अब ये हम थोड़ा सा बाहर आते हैं देखते हैं ये लुक थोड़ा सा उन्होंने दिया है हल्का सा इसको क्या कह सकते हैं ये कॉफ़ी शॉप टाइप की चीज़ है यहाँ कॉफ़ी वगैरह जूसेज़ वगैरह मिलते हैं सेटिंग अरेंजमेंट देखें आप कितने ख़ूबसूरत सोफ़े और चीज़ें लगाई हैं तो लेफ़्ट साइड पे वॉशरूम का एरिया बड़ा अच्छा बनाया है जेंट्स और लेडीज़ का इंट्रेंस बड़ी ख़ूबसूरत है उसकी और एक अलग ही एक अलग ही एक ख़ूबसूरती दे रहा था हर चीज़ की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट्स वगैरह का इंतज़ाम बहुत प्यारा है सिटिंग अरेंजमेंट आप देखें कितनी ख़ूबसूरत है ऐसे बैठने के लिए सब दिया गया है अंदर अब पार्टी भी चल रही है बाहर आप जो है इस तरह के भी कर सकते हैं उसके अलावा फिर ऊपर छत पे इसके ऊपर भी एक एरिया है जो बिल्कुल रूफ़ टॉप है रूफ़ टॉप पर भी हम गए वहाँ पर देखा वो भी बड़ा खूबसूरत एरिया बनाया था वहाँ भी लोग बैठे हुए थे ओपन एयर था तकरीबन वो भी लेकिन वो बहुत लाइट्स वगैरह और उसका भी जो उन्होंने जो ख़ूबसूरत अरेंजमेंट की थी पौधों की लाइट्स की वो बहुत प्यारी थी ग्रिल्स वगैरह जिस तरह से उन्होंने लगाया हुआ था वो बहुत प्यारा लग रहा था मुझे कि बाकी मैं अच्छा लगा मुझे देख के और पौधे वगैरह आप देख सकते हैं यहाँ भी खाने पीने के लिए लोग बैठे हुए थे टेबल्स में ज़्यादा बना नहीं सकता था क्योंकि फैमिलीज़ बैठी खाना खा रही थी वहाँ पर तो मैंने करीब करीब की चीज़ें बस बनाई हैं देखी मुझे पौधे अच्छे लगे ख़ासतौर पर ये मोगरा पूरे में मोगरा फूल है बड़ी खूबसूरत तो और इतनी खुशबू थी इस फूल की मोगरा फूल शायद आपको पता है बेले की तरह का होता है मोतिया के थोड़ा सा बड़ा होता है और ये इसका अरेंजमेंट है पूरा ऊपर बिल्कुल टॉप फ्लोर पे जो इनका बनाया हुआ है रूफ़ टॉप पर जो कि बहुत खूबसूरत लगा रूफ़ टॉप के उसके बाद हम नीचे आए तो हमने आके थोड़ी सी इनका मेन्यू कार्ड देखा कि मेन्यू कार्ड देखते हैं कि क्या होता है बड़ा ज़बरदस्त मेन्यू कार्ड बनाया हुआ था इन्होंने बड़ा ख़ूबसूरत तरीके से ज़ाहिर लोग जो आते हैं ऑर्डर देते हैं रेट भी मुनासिब लगे मुझे को इतने ज़्यादा नहीं लगे तो लेकिन अच्छा था बहुत ज़बरदस्त जो कि मुझे अच्छा लगा इसके अलावा जो है आप देख सकते हैं पिक्चर्स के साथ बहुत खूबसूरत बनाया हुआ है अब खाने का टाइम हो गया है जी हमारा खाना आ चुका है तो हमें बुलाया कि अंदर हम गए आप देख सकते हैं बारबेक्यू प्लेटर पूरा रखा हुआ है ज़बरदस्त कस्म का था बहुत ही टेस्टी बहुत ही टेस्टी था मटन कढ़ाई थी इसके अलावा चिकन कढ़ाई थी और इसके अलावा जो है अगवानी राइस थे बहुत मज़ेदार बहुत ही मज़ेदार पराठे वग़ैरह ये सब चीज़ें और जो है बहुत ज़्यादा प्लेटर आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त था और बहुत ही टेस्टी था टेस्ट के बारे में अगर बताया जाए तो प्लेटर में जितनी चीज़ें थी वाई चिकन मटन की चीज़ें सारी थी और जो है बहुत ही मज़ेदार था हर चीज़ कढ़ाई मटन कढ़ाई और चिकन कढ़ाई मैंने दोनों चखी बहुत मज़ेदार थी बहुत ज़बरदस्त टेस्ट था कि मज़ा आ गया उसके बाद फिर ज़ाहिर मीठे का टाइम लगता है मीठे के लिए हमने जो है हमें दिया गया था कुनाफ़ा कुनाफा एक अरबिक डिश है जो कि आपको पता है और मेरी फेवरेट डिश है क्योंकि मैं अभी दुबई में बहुत खाता था कुनाफा और ये जो है कुनाफा मेरी सबसे फेवरेट डिश है तो बहुत टेस्टी था कुनाफा और मज़ा आया गुनाफा भी खा के थोड़ा सा बस इसमें मुझे लगा शीरा कम था लेकिन जो है मुनाफा बहुत अच्छा था मज़ा आया देख के और इसके अलावा फिर जो है बस खाना खाया सब कुछ जो अब हमने कहा वापसी का प्लान बनाया जाए तो वापसी के लिए सफ़र के लिए आ, वैसे ही सीढ़ियों से उतर के हमने कहा आपको लास्ट लुक भी दिखा दें कि जो है कैसा लग रहा है सीढ़ियाँ वगैरह इनकी तो आखिरी लुक हमने दिखाया चीज़ें और इसके अलावा बाहर से आते हुए हमने मेलमा रेस्टोरेंट पर अपनी गाड़ी मंगवाई इतनी देर में हमने यहाँ कहा चलो थोड़ी मूवी बनवा लें तो हमने एंड की मूवी थोड़ी सी बनाई जो कि बहुत अच्छा लगा मज़ा आया देख के इसके बाद फिर सफ़र हमारा घर की तरफ रवा दवा स्टार्ट हो गया ये वीडियो भी हम ख़त्म करते हैं इसके बारे में आप मुझे ज़रूर बताइएगा कैसी लगी वीडियो आपको और मेलमा रेस्टोरेंट कैसे अगर आप गए तो अपने भी मुझे थोड़ा सा बताइए कि कैसा रहा आपका वहाँ पे जाना इसके अलावा जो है हम नई वीडियो में फिर हाज़िर होंगे ज़रूर आपके लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा हमें दुआओं में जरूर याद रखिएगा नई वीडियो में इंशाल्लाह फिर ज़रूर मिलेंगे अपना बहुत ख्याल रखिएगा अस्सलाम वालेकुम व बरकातहू